इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे पीसी के अंदर अगर हम किसी भी एप्लीकेशंस को सॉफ्टवेयर को खोलते हैं, यहाँ से ओपन करते हैं तो वो ओपन नहीं हो पाता है और वो ना तो ओपन होता है ना किसी तरीके की लोडिंग दिखाता है। बस हम क्लिक कर देते हैं और क्लिक करने के बाद सिर्फ इतना ही आता है, इससे ज़्यादा कुछ आगे नहीं बढ़ पाता। तो क्या रीज़न रहता है, इसका क्या सल्यूशन है, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। देखिए यहाँ पर जब भी आप कोई सॉफ्टवेयर को चलाएं तो यहाँ पर आपको इसे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद ऑप्शन लाना है और यहाँ पर रन एज एडमिनिस्टर पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप रन एज एडमिनिस्टर पर क्लिक करें, यहाँ पर यस कर दीजिए। यस करने के बाद ये जो ऑप्शन है आपका चल जाता है। 90% तक इसी फीचर से चलता है, जब आपका डायरेक्टली नहीं चल पाता है तो आप इस तरीके से उसको चालू कर सकते हैं। अब बात आती है कि यहाँ पर इस तरीके से भी चालू नहीं होता, तो यहाँ पर जो प्रॉब्लम आती होती है वो अपडेट से रिलेटेड है। फिर आपको अपने कंप्यूटर को अपडेट करना पड़ेगा। यहाँ पर कंट्रोल पैनल में जाकर, और कंट्रोल पैनल में जाते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर आपको सबसे नीचे अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा, विंडो अपडेट, और यहाँ पर जाने के बाद यहाँ पर आपको अपडेट अवेलेबल मिल जाएगा। तो आप उसको अपडेट कर लीजिए तो आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। और अगर आप बिना अपडेट ही प्रॉब्लम सोल्व करना चाहते हैं तो यहाँ पर अपने फ़ोन को अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर लीजिए। यहाँ पर जाकर रीस्टार्ट पर क्लिक करके अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट करके आप किसी भी एप्लीकेशन को चला सकते हैं। तो डायरेक्टली इस तरीके से तो नहीं चला सकते। मैंने यहाँ पर आपको तीनों सोल्यूशन बता दिए, तीनों में से कोई से भी करेंगे आप तो आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो सोल्व हो जाएगी। और यही प्रोसेस होता है, इससे ज़्यादा इसका कुछ नहीं है। तो वीडियो यहाँ पर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।